तो ये है चाँद और चाँद की सतह आप देख रहे हैं और इस चाँद की सतह से हमारी पृथ्वी कुछ इस तरीके से दिखती है। अरबों साल बीत गए और हमने चाँद को हमेशा ही डेड माना है और ऐसा इसलिए क्योंकि हम ऐसा समझते हैं कि चाँद पे कुछ भी एक्टिविटीज़ नहीं होती हैं, ना ही जियोलॉजिकल एक्टिविटी और ना ही टेक्टोनिक्स एक्टिविटी। पर हमारी सोच पूरी तरीके से गलत है। आपको जान के हैरानी होगी कि अपोलो 11 मिशन, अपोलो 12 मिशन, 14, 15 और अपोलो 16 और 17 मिशन, ये सभी मिशन अमेरिका के थे। और अमेरिका का जो अपोलो 11 मिशन था उसने सेस्मोमीटर छोड़ा था चाँद पे जब वो वहाँ गए थे, लेकिन पहला सेस्मोमीटर जो था वो 3 हफ्ते तक ही काम किया था। बाकी के सेस्मोमीटर लगातार 4 साल तक काम करते गए। बाकी के सेस्मोमीटर्स ने काफ़ी अजीबोगरीब चीज़ रिकॉर्ड्स की चाँद पे। सेस्मोमीटर एक तरह के चाँद पे होने वाले कंपन को रिकॉर्ड करके हमें डेटा भेज रहे थे, लेकिन हमारे वैज्ञानिकों को ये नहीं समझ में आ रहा था ये कंपन आखिर किस वजह से हो रहे हैं। बाद में जब हम इसकी तह तक गए तो हमें पता चला कि चाँद पे भी टेक्टोनिक प्लेट यानी भूकंप आते हैं। अगर पृथ्वी के मुकाबले हम इसकी तुलना करें तो रिक्टर स्केल पे इसकी तीव्रता 5 दर्शाई जाती है। ये स्थिति चाँद की ही नहीं, अगर हम आपको बताएं तो बुध ग्रह जो है उस पर तो और भयंकर तरीके से भूकंप आते हैं। ये भूकंप पूरे के पूरे चाँद पे ही आते हैं और चाँद की वजह से हमारी पृथ्वी पे टाइड्स भी आते हैं। इन सिस्मोमीटर ने हमें 1, 2 या 3 बार नहीं बल्कि 26 बार सिग्नल भेजे कि चाँद पे कुछ न कुछ तो हो रहा है और इन्होंने ही हमें बताया कि चाँद पे भी भूकंप आते हैं। बाद में जब इस पर शोध हुआ और जांच हुई तो पता चला कि 3000 से भी ज़्यादा जियोलॉजिकल फॉल्ट्स हुए हैं और ये पूरे चाँद पे फैले हुए हैं। भले ही इस बात की भनक हमें अभी लगी हो, लेकिन ऐसा करोड़ों साल से होता आ रहा है। आप चाँद पे जो ये छोटे छोटे गड्ढे देख रहे हैं वो एस्टेरॉयड और मीटियोइड के हमलों की वजह से हुआ है। हमें ये बात बहुत अच्छी तरीके से पता है कि चाँद पे कोई अपना एटमॉस्फेयर नहीं है, इसलिए वहाँ जो भी गड्ढे हैं, जो भी धूल कणों या कंकड़ के निशान हैं वो हमेशा वहाँ रहने वाले हैं। जैसे कि नील आर्मस्ट्रांग के कदमों के निशान आज भी वहाँ देखे जाते हैं। 44 साल बीत गए और आज से 44 साल पहले से लेकर के आज तक अमेरिका ने एक भी मैन मिशन नहीं किया। थ्रस्ट फॉल और जियोलॉजिकल फॉल्ट वाले जगह पे उतरना खुदकुशी ही होगी। इन सभी बातों से ये पता चलता है कि चाँद पे भी भूकंप आते हैं। चाँद का जन्म तो एक गर्म गोले के रूप में ही हुआ था, तो ये सब होना तो स्वाभाविक बात है। तो चाँद पे भूकंप आते हैं जिसकी तीव्रता 5 नापी जा सकती है पृथ्वी के मुताबिक। तो ये था आज का वीडियो और आपको अगर मेरी जानकारी अच्छी लगती है तो नीचे सब्सक्राइब बेल का बटन आप ज़रूर दबा दें और नोटिफिकेशन दबा दें ताकि ऐसी लेटेस्ट फैक्चुअल यूनिवर्स से रिलेटेड वीडियोज़ आप तक सबसे तेज़ सबसे पहले पहुंच जाए। धन्यवाद।